हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं रेस्पिजोय डी सिरप के बारे में। रेस्पिजोय डी सिरप एक कम्बिनेशन दवा होती है जिसका इस्तेमाल हम सूखी खांसी के इलाज में करते हैं। यदि किसी व्यक्ति को सूखी खांसी चल रही है तो वह रेस्पिजोय डी सिरप का इस्तेमाल कर सकता है। रेस्पिजोय डी सिरप को स्मार्ट लिमिटेड द्वारा बनाया जाता है, जिसे कि आप किसी भी नजदीकी मेडिकल स्टोर से 70 रुपये देकर खरीद सकते हैं। यदि हम बात करें दोस्तों इसके डोजेस की, तो यदि कोई व्यक्ति वयस्क है जिसकी उम्र 14 साल या उससे दिखे तो वह 10-10 ml रेस्पिजोय डी सिरप को सुबह शाम दोपहर तीनों टाइम इस्तेमाल कर सकता है। ऐसे ही हेल्थ से जुड़ी इंफॉर्मेशन पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।